दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं, यदि आप स्क्रीन रिकॉर्डर से वीडियो बनाते हो एमआई के फ़ोन से और वहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है, आपको साउंड प्रॉब्लम हो रही है, तो उस साउंड प्रॉब्लम को मैं यहाँ पे बिल्कुल सॉल्व करने आया हूँ। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले जान लेते हैं दोस्तों, मैं हूँ इस चैनल का होस्ट आपका अपना दोस्त मिलेश कुमार। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों इस तरीके से आपको स्क्रीन रिकॉर्डर को ओपन कर लेना होगा। जैसे हमने स्क्रीन रिकॉर्डर को ओपन कर लिया है, अब दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या हो, सिंपल से सेटिंग का आइकन आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन मिल जाता है आपको बिल्कुल चौथे नंबर पे, ठीक है। यहाँ पे लिखा है साउंड सोर्स। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पे लिखा है माइक, MIC, यहाँ पे माइक लिखा है। अब दोस्तों क्योंकि हम माइक से कर रहे हैं अभी अपनी वीडियो को रिकॉर्ड, तो इसलिए मैंने माइक यहाँ पे लगा रखा है, ठीक है। तो आप माइक पे ही ऑप्शन पे क्लिक करके माइक ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो माइक लगा के। अगर आप लैपटॉप फ़ोन वगैरह में करते हो तो माइक पे यहाँ पे ऑप्शन ऑन कर लेना होगा, ठीक है। अगर आप अपने सिस्टम से ही करना चाहते हो, अपने फ़ोन से ही करना चाहते हो, ठीक है, डिवाइस से ही करना चाहते हो, तो यहाँ पे सिस्टम साउंड लिखा होगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पे अभी तो नहीं आएगा क्योंकि रिकॉर्डिंग चल रही है इसी से ही, तो यहाँ पे सिस्टम साउंड लिखा होगा, वहाँ से आप क्लिक करो, सिस्टम साउंड को कर लोगे तो आपका माइक की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वहाँ से भी आप कर सकते हो। ऊपर आपका एक ऑप्शन हुआ होगा म्यूट से हटा देना है, ठीक है, माइक पे, और आपको सिस्टम पे चूज़ कर लेना होगा। दोस्तों मैं जानता हूँ आप ये कर पाएंगे, उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी, जानकारी को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूला करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये इस स्क्रीन रिकॉर्डर की फुल सेटिंग चाहिए, फुल ट्यूटोरियल चाहिए, तो मैं वीडियो डाल चुका हूँ, ठीक है, वहाँ से आप देख सकते हैं, सारी चीज़ें मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।